जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। पाकिस्तान में नंबर 1 टॉप क्वालिटी सर्वो मोटर स्टेबलाइजर आ गए हैं। ये स्टेबलाइजर पता है क्या करता है, ये 220 वोल्टेज फिक्स करके रखता है। आम स्टेबलाइजर रिले वाला टिक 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 वोल्टेज कभी ऊपर कभी नीचे, ये इसने वोल्टेज पकड़ के रखने हैं। इसमें ये देखें, ये 3 kV का स्टेबलाइजर, ये पता है किस चीज़ को लगता है, ये आपके एसी को लगता है, आपकी घर घर में जो मोटरें वगैरह हैं, एसी फ्रिजें उनको लगते हैं। ये एसी के लिए, अगर आपके पास 1 टन का एसी है, 1.5 टन का एसी है, उसके लिए ये बेहतरीन है। अगर आपने इसमें एलसीडी डिस्प्ले लेनी है, ये एलसीडी डिस्प्ले, इसमें फिर हाई वोल्टेज लो वोल्टेज शटडाउन प्रोटेक्शन भी आ जाती है। और अगर आपने ओवरलोड प्रोटेक्शन भी लेनी है कि अगर 3000 वाट से ओवरलोड डाले बंद हो जाए, ये पाकिस्तान का पहला ऐसा स्टेबलाइजर है जिसमें ओवरलोड की सहूलत भी मौजूद है, और ये 120 वोल्टेज तक भी काम करने की सलाहियत रखता है। अगर आपने फ्रिज के लिए स्टेबलाइजर लेना है, इसी में बड़े छोटे स्टेबलाइजर अवेलेबल है। फ्रिज के लिए लेना है, एलसीडी के लिए, ट्रेडमिल के लिए, पिज़्ज़ा ओवन कन्वेयर के लिए, या कोई हॉस्पिटल में आपने लगानी है, कोई कोई सर्वो मोटर स्टेबलाइजर चाहिए मेडिकल मशीनरी के लिए, यानी कि जो महंगी चीज़ें होती हैं ना, एक्सपेंसिव चीज़ें होती हैं, उनको ये स्टेबलाइजर लगते हैं। और इसको आप पूरे घर के लिए भी लगा सकते हैं, हमारे पास पूरी रेंज अवेलेबल होती है। 500 से लेकर 20 kV तक हमारे पास स्टेबलाइजर अवेलेबल है, आप रब्ता कर सकते हैं। ये हमारी शॉप का नंबर है, घर बैठे मंगवाने के लिए 0303777212 व्हाट्सएप कर लें। ठीक है, इसके अलावा हमारे पास सोलर के लिए एमपीपीटी होते हैं, ये देखें, 1 प्लेट 2 प्लेट के लिए ये एमपीपीटी होता है, बैटरी चार्जर करता है। हमारे पास बैटरी वाले इन्वर्टर भी होते हैं, बगैर बैटरी वाले इन्वर्टर भी होते हैं, और हम पूरे पाकिस्तान के हर शहर में डिलीवरी भी कर देते हैं, बैटरी वाला, बगैर बैटरी वाला, मुकम्मल सोलर इन्वर्टर्स की रेंज हमारे पास अवेलेबल होती है। आप हमें इस नंबर के ऊपर दुकान के ऊपर आना है, दुकान के ऊपर आ जाएं। अगर घर बैठे मंगवाना है, घर बैठे मंगवा लें, या आप ये हमारी वेबसाइट www.adiltech123.com विजिट कर सकते हैं।